गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज आपका इंग्लिश का जो होमवर्क है वो है साउंड ऑफ डबल ई। साउंड ऑफ डबल ई मतलब है कि जो आपने जो भी वर्ड लिखना है फर्स्ट नंबर पे सेकंड नंबर पे जो वर्ड लिखोगे उसमें आपका जो वर्ड है 2 बार ई आएगा। ठीक है, 1 बार ई नहीं आएगा, 2 बार आपने ई लिखना है जो डबल ही है। जो डबल ई है इसका जो हिंदी में साउंड आती है इसकी डबल ई मतलब कि जो बड़ी ई लिखते हो ना आप छोटा अनार में, छोटा अनार, बड़ा आम, छोटी इमली, बड़ी ई ईख। तो जो ज़्यादा साउंड आती है बड़ी ई, तो आपने ज़्यादा आवाज़ निकालनी है इसकी, ई की साउंड आती है इसमें, बड़ी ई की साउंड आती है। डबल ई जहाँ पे भी लगेगा वहाँ पे ई की साउंड आएगी। तो आपने ये ध्यान रखना है, जहाँ पे आप जब आई करते हो, आई को मैंने बताया था आई की आवाज़ आती है ई, छोटी ई की आवाज़ आती है। तो जहाँ पे ई 2 बार ई आएगा वहाँ पे आएगा ई। ठीक है, इस बात का ध्यान रखना आपने। जब आपने होमवर्क शुरू करना है आपको पता है आपने क्या करना है, सबसे पहले ऊपर क्या लिखना है, डेट लिखनी है। डेट कितनी है आज, 8। मंथ कौन सा चल रहा है, 6 मंथ मतलब जून। और डे कौन, ईयर कौन सा चल रहा है आपका, ईयर है 2020 ईयर है। यहाँ पे ऊपर आपने होमवर्क लिख लेना है, वो आपको पता है होमवर्क लिखना ही होता है। और साइड पे क्या लिखना है, यहाँ पे आपने क्या लिखते हो, डे। तो डे कौन सा आज, मंडे, MONDAY, मंडे। मंडे आपका क्या हो गया, डे हो गया। ठीक है, और उसके बाद आपने क्या शुरू करना, अपना काम शुरू करना है। नीचे से फर्स्ट नंबर डाल के आपने वर्ड्स लिखने शुरू कर देने हैं। फर्स्ट वर्ड है आपका बी। बी क्या है, बी। तो बी की साउंड आ रही है बी से ब, ब से बी, ब ई। तो ई की साउंड आई है, क्या आएगा, डबल ई, बी डबल ई, बी। बी मतलब होता है मक्खी, है ना, मक्खी होती है ना, आपने देखी घर में भी हमारे हाउस फ्लाई होती है जो, उसको बोलते हैं मक्खी। जैसे हनी बी हो गया, हाउस फ्लाई। तो मक्खी को क्या बोलते हैं, बी, बी डबल ई, बी। सेकेंड नंबर पे आपने लिखना है ट्री। ट्री, ट, ट से टी, ट, र, र से किसकी आवाज़ आती है, र से आर, र, ई की आवाज़ आ रही है तो डबल ई, ट्री। ट्री मतलब पेड़, जो पेड़ होते हैं ना, बड़े बड़े वृक्ष होते हैं, है ना। आप जैसे मैंगो का ट्री हो गया, एप्पल का ट्री हो गया, उसको बोलते हैं ट्री। थर्ड नंबर पे आपका ट्री के बाद है शीप। एक आपने लिखा था शिप, SHIP, शिप लिखा था। शिप होता है जहाज जो पानी में चलता है, आज हमने लिखना है शीप। आवाज़ ज़्यादा आ रही है ई की, इस बात का ध्यान रखना कि जब शीप बोलेंगे तब डबल ई आना है, जब शिप बोलेंगे तब आई आना उसमें। ठीक है, आपको दोनों में लिख के बता देती हूँ। आपने लिखना है यहाँ पे शीप। श की आवाज़ आती है तब क्या आता है, आपको मैंने बताया था श की आवाज़ वाले वर्ड मैंने आपको करवाया है। जब श की आवाज़ आती है तब क्या आता है, SH, है ना। तो शीप लिखना आपने, तो श की आवाज़ आएगी तो श में आप लिखोगे SH, SH से बन गया आपका श ई। ज़्यादा आवाज़ आ रही है तो क्या आएगा, डबल ई, शी प की आवाज़ आ रही है तो क्या आएगा, पी, SHEEP, शीप। शीप क्या होती है, भेड़। ठीक है, भेड़ देखी है ना आपने, जिससे हमें ऊन मिलती है, तो उसको बोलते हैं शीप। तो एक मैंने आपको बताया था कि शिप होता है, शिप देखो आपने लिखना नहीं है, बस समझा रही है आपको, SHIP, शिप। इसको बोलते हैं शिप, मतलब जो जहाज़ होता है। शिप, इसकी आवाज़ आई की कम आ रही है ई की, शिप, तो इसलिए इसमें आई आता है। जब शिप बोलेंगे तब आपने SHIP शिप लिखना है, जब शीप बोलेंगे तब आपने SHEEP शीप लिखना है। शीप मतलब भेड़ लिखनी है आपने। ठीक है, ये डबल ई की साउंड है इसलिए मैंने आपके यहाँ पे शीप लिखवाया है। अब इसमें है फोर्थ नंबर पे स्वीट। स्वीट क्या होती है, स्वीट्स खाते हो ना आप, स,
व, WEET, स्वीट। स्वीट्स खाते हो आप? स्वीट्स क्या आती हैं? मिठाई। स्वीट मिठाई, जो मीठी चीज़ होती है उसको स्वीट बोलते हैं। जैसे आप रसगुल्ला खाते हो, गुलाब जामुन खाते हो, बर्फ़ी खाते हो, है ना, उसको स्वीट बोलते हैं। स्वीट हो गया मिठाई। आगे 5th नंबर पे आपका स्वीट के बाद है स्लीप। स्लीप, स, से किसकी आवाज़ आती है? एस की। ल से एल, ई की आवाज़ आ रही है तो EE, प, स, ली, प से पी। स्लीप, स्लीप मतलब सोना। आप बोलते हैं ना स्लीप, गुड नाइट, स्लीप ड्रीम। तो आपने क्या बोलना है? जब आप बोलते हैं गुड नाइट स्वीट ड्रीम, तो मतलब स्लीप, जब आप सोने जाते हो तो स्लीप, ठीक है। स्लीप मतलब सोना, जब सोते हो आप तो सोना, ठीक है। आगे है 6 नंबर पे। 6 नंबर पे आपका है 16। 16 नंबर नेम करते हो आप। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, तो 16 आता है वहाँ। 14 15, 15 के बाद क्या आता है? 16 आता है। तो 16 के जो स्पेलिंग लिखते हो आप 16, तो वो लिखने हैं आपने यहाँ पे। 16 के 16 मतलब 16 लिखते हो ना आप, तो उसके स्पेलिंग लिखने हैं। 16 होता है, तो आपने पहले 6 लिख लेना है, SIX, 6, SIX, 16, ट, टी से ट, EEE, न, N, 16। 16 मतलब 16, जो आप काउंटिंग करते हो ना, ये वाले 16, इसको बोलते हैं 16। 1 6 16, 16, ठीक है। तो ये आपके 16, ये आपके 6 वर्ड हैं EE की साउंड के। ये आपने कॉपी में लिखने हैं, समझने हैं अच्छे से इसकी किससे साउंड आती है, और इनको साथ साथ लिखना है, साथ में इनको लर्न भी करना है। कि आप साथ साथ में लर्न करोगे, आपके टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे अभी, तो आपको फिर मुश्किल नहीं होगी जब आप लर्न करोगे। तो जो भी आपने लिखना है, सारा काम स्टूडेंट्स आपने जो है लाइन में लिखना है। इंग्लिश का काम, आप इंग्लिश का काम लाइन में नहीं लिखते, इसलिए आपका काम जो है चेक नहीं होता है। जब आप इसको सारे वर्ड लाइन में देखो, आपने ध्यान से देखना है कौन सा वर्ड कौन सी लाइन में आ रहा है, सबको लाइंस में लिख के फिर काम सेंड करना है अच्छे से। कोई लाइन से वर्ड बाहर नहीं होना चाहिए, एक लाइन को टच करके फिर वर्ड लिखना है सुंदर सुंदर राइटिंग में, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, और ऊपर हेडिंग ज़रूर डालना बच्चे आपने। हेडिंग के बिना कोई भी काम शुरू नहीं करना है। हेडिंग ज़रूर लिखना, होमवर्क लिखना है, डेट लिखनी है और डे लिखना है। ये सारे क्या है, इम्पोर्टेंट हैं। जब तक आप ये नहीं लिखते हो तब तक आपका काम सुंदर ही नहीं लगता, पता ही नहीं चलता आपने क्या काम किया है ना। आप हेडिंग लिखोगे तो पता चलेगा ना आपको आपने कौन सा काम किया है। जब तक आप हेडिंग नहीं लिखोगे आपको कैसे पता चलेगा कि ये कौन सा काम है। तो इसलिए हेडिंग ज़रूर डालना ऊपर। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।